Hi everyone, welcome back. And today I want to tell you four important reasons why you shouldn't be a doctor. Now, before I start this video, a lot of people will say कि फिर आप क्यों बन रहे हो, आप तो ये बोलते हो कोई भी बन सकता है. Point बहुत अलग है. मैं ये कहती हूँ कि कोई कभी भी कुछ भी बन सकता है. वो चाहे तो उसके पास resources हों तो, उसके पास इतनी हिम्मत हो तो, और उसके circumstances वैसे हों तो. But at the same time, you should be very clear about why you want to do something and not because you don't know everyone is doing it, right? I mean, your why should be very, very clear about your what. If your why is not clear in life, you will always suffer. And this is the number one principle around which you should do everything. Like, even if you want to get married, and you should know why you're getting married. Just to wear the lehenga, you shouldn't get married. Similarly, if you're choosing a career, you should know why you're choosing a career, what it will actually entail, what does it bring to you, and if it's even for you. So I want to talk about the first reason, which is pressure, societal pressure. Parents ka pressure, mama ka pressure, chacha ka pressure, parents doctor hai, dost doctor hai, didi doctor hai, doesn't matter. See, at the end of the day, you have to live that journey, right? And if you actually choose a career, or you do anything because someone else is telling you to do that, or you are seeing someone and idolizing them, it doesn't make any difference. Because what happens is, wo idolization, wo pressure wala jo jazba hai na, wo usi din khatam ho jayega jis din lab mein ghusoge anatomy ki lab mein aur chakkar aayenge cadaver ko dekh ke. Point ये है कि medicine is not a cakewalk. Medicine is something that requires constant effort. It's a marathon, it's not a sprint. It's a 12-year, 9-year marathon, including MD, PG, सब कुछ मिला के, DM मिला के, if you're doing fellowships and all of that. And that requires a lot of endurance. So just because someone else is asking you to do it, please don't do it. The second thing I want to point out is कि मुझे लगता है इस देश के बच्चों को लगता है कि डॉक्टर इसलिए बनना चाहिए क्योंकि सब रिस्पेक्ट देंगे. यार मेरे को एक बात बताओ, एम एफ हुसैन को भी बहुत रिस्पेक्ट था बिकॉज ही इज अ पेंट, ही वॉज अ पेंटर, है ना. द पॉइंट इज, यू कैन हैव रिस्पेक्ट इन एनी थिंग दैट यू डू. आई थिंक आई रिस्पेक्ट द पर्सन हु क्लीन्स माई क्लासरूम अ लॉट, एंड इट्स नॉट लाइक यू नो आई रिस्पेक्ट द डॉक्टर मोर. आई मीन इफ द गाय हु क्लीन्स माई क्लासरूम डज नॉट एग्जिस्ट, वी आर ऑल गोइंग टू डाई ऑफ अस्थमा और बिकॉज ऑफ द डस्ट दैट इज देयर इन द क्लास. एवरी पर्सन्स जॉब इज इम्पॉर्टेंट. The point is to be the best in what you do and not to emulate someone else just because you will gain respect. हमारे क्लास में लोग ऐसे खुद को समझते हैं कि मैं तो डॉक्टर बनने वाला हूँ, मैं तो MBBS स्टूडेंट हूँ. घरों में इज्जत मिलने लग जाती है फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर MBBS में कि ओ हो लड़का डॉक्टर बन रहा है, ओ हो लड़की डॉक्टर बन रही है. कोई फर्क नहीं पड़ता. यू चूजिंग दैट प्रोफेशन. किसी प्रोफेशन से किसी इंसान की इज्जत को एसोसिएट करना इज अ फ्लॉड कॉन्सेप्ट. वो कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट करता है, दैट इज ट्रू, बट ऐसा नहीं है कि जस्ट बिकॉज यू बी अ डॉक्टर तो तुम्हें अनड्यू इज्जत मिल जाएगी. आई हैड अ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट एज समवन हु वाज एन ऑपरेशंस पर्सन इन अ स्टार्टअप. उससे कोई फर्क नहीं पड़ता. यू कैन हैव इज्जत एनीवेयर एंड एवरीवेयर यू वॉन्ट. सो प्लीज डोंट चूज दिस करियर बिकॉज आपको इज्जत चाहिए. इज्जत इज अर्न इन योर कैरेक्टर, इट्स नॉट बाय योर प्रोफेशन और बाय द मनी और बाय द पावर. लॉट ऑफ पॉलिटिशियंस हैव अ लॉट ऑफ पावर. डू यू थिंक द एंटायर वर्ल्ड काइंड ऑफ रिस्पेक्ट्स देम? नो, बट दे कुड बी पीपल हु आर डूइंग रियली वेल फॉर समवन एंड देयर कैरेक्टर इज गुड एंड दे कुड एक्चुअली बी रिस्पेक्टेड वेल. सो प्लीज अंडरस्टैंड दिस. एंड जस्ट बिकॉज अंधों की तरह लोग बोल रहे हैं कि हाँ डॉक्टर बन जाओ बहुत इज्जत है, IAS बन जाओ बहुत इज्जत है, प्लीज डोंट चूज दीज करियर्स बिकॉज ऑफ इज्जत. थर्ड, मुझे लैब कोट पहनना है, मुझे स्टेथोस्कोप चाहिए, स्टेथोस्कोप इज एन इमोशन. आई थिंक दीज आर ऑल शिट. दिस इज ऑल शिट दैट हैज बीन सोल्ड टू अस बाय कोचिंग क्लासेस मोर देन एनीवन एल्स. मुझे लगता है ये लोग अपना धंधा ऐसे ही चला रहे हैं कि आप भी कमा सकते हो स्टेथोस्कोप, आप भी कर सकते हो ये. यार ठीक है, पॉइंट समझ में आता है. स्टेथोस्कोप मिलता है मार्केट में 200 रुपए का, जाके ले आओ और हार्ट बीट सुन लो. इट्स अ टूल, इट्स अ गैजेट, इट्स अ टेक टूल टू लुक एट योर हार्ट बीट एंड नथिंग एल्स. कोई ऐसा कोई वो नहीं है कि माला गले में है तो कुछ अलग हो जाएगा. वो दो दिन का नशा होता है, उसके बाद ना उतर जाता है. वो स्टेथोस्कोप ना मेरे क्लास में लोग पहनते नहीं है जब पोस्टिंग आते हैं. फीटल हार्ट रेट जब सुननी होती, कोई कोई स्टेथोस्कोप नहीं लेके आता. सो माई पॉइंट इज दैट स्टेथोस्कोप, लैब कोट, ये सब चीज़ें बहुत छोटी छोटी चीज़ें. इसके लिए करियर चूज नहीं किया जाता, इससे इमोशन डिफाइन नहीं होता. करियर इज नॉट अबाउट इमोशन, करियर इज अबाउट लॉजिक. इट्स अबाउट अंडरस्टैंडिंग वॉट यू आर गुड एट, इफ यू शुड बी एबल टू डू इट. तुम्हारा एप्टीट्यूड है क्या, तुम्हारा एटीट्यूड है क्या, कैन इट पे यू मनी टू हैव अ डिसेंट लाइफ, डज इट एड वैल्यू टू द सिस्टम. दीज आर द फोर पैरामीटर्स, फोर फाइव पैरामीटर्स दैट यू शुड कंसिडर बिफोर चूजिंग अ करियर. एंड इट कैन बी प्लम्बिंग, इट कैन नॉट. इट्स नॉट लाइक कि कैनेडा में जो ट्रक ड्राइवर है वो बेवकूफ़ है, वो बहुत कमा रहा है आज के दिन, वो एक डॉक्टर से ज़्यादा ही कमा रहे हैं. कमिंग टू द लास्ट पॉइंट,
लोगों को लगता है कि डॉक्टर में बहुत पैसा है, आई टेल यू यू आर पार्शली राइट, बट इट्स अ लॉन्ग जर्नी. ठीक है, आई हैव अ फ्रेंड हु इज 12-year एक्सपीरियंस, शी इज फ्रॉम एम्स दिल्ली, MBBS एम्स दिल्ली न्यूरोसर्जरी, 12 साल पूरा टोटल. ही अर्न्स लेस देन वॉट आई यूज टू अर्न 3 years बैक, एंड वी आर द सेम एज. माई पॉइंट इज दैट इफ यू वॉन्ट टू एक्चुअली बिकम अ गुड डॉक्टर, इट टेक्स अ लॉन्ग टाइम टू kind of get that kind of money, unless you become a social media star and you become an influencer and you also have parallel income sources. मैं उनकी बात नहीं कर रही हूँ, मैं एक एवरेज डॉक्टर की बात कर रही हूँ इंडिया में. इट्स नॉट लाइक कि आप डे वन से मिलियनेयर बन जाओगे, ये बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है. येस यू मे अर्न वेल एज यू एज, दैट्स अ वेरी डिफरेंट थिंग. मे बी 40 years डाउन द लाइन, 20 years डाउन द लाइन यू विल बी बेटर ऑफ, but it's not like an overnight income success story that people are selling it. And I also feel that, you know, a lot of this dilemma, lot of this delusion is actually spread by coaching classes, kyunki unhe lagta hai ki wo ye sab sapne dikhayenge to bahut sare bacche register honge to unka bevkoof katega. Please be logical when you choose a career. Please go to a career counselor. Please ask around, see someone's life in detail. Are you ready to slog for the 24-hour duty or not? Kyunki जो लोग स्टेथोस्कोप और इज्जत और गुड मॉर्निंग सर गुड मॉर्निंग मैम के लिए आते हैं, फिर वो 24-hour ड्यूटी में रोते रहते हैं कि मैंने क्यों ले लिया, मैंने क्यों कर लिया, मुझे नहीं करना था. प्लीज थिंक अबाउट दीज थिंग्स. यू हैव टू थिंक वेदर यू आर रेडी टू चूज अ स्ट्रगल. आई थिंक द बेस्ट पार्ट इज दैट यू नो व्हेन यू हैव टू टेक अ डिसीजन, प्लीज अंडरस्टैंड दैट आर यू रेडी फॉर द वर्स्ट पार्ट्स ऑफ इट. सी वी ऑल हैव टू फाइट बैटल्स. हर करियर में बैटल है, इंजीनियरिंग में बैटल है, ऑपरेशंस में बैटल है, MBA में बैटल है, IAS में बैटल है. यू हैव टू चूज द बैटल यू वॉन्ट टू एक्चुअली फाइट. एंड इफ यू नो द अगली ऑफ द मेडिसिन यू एंड यू आर रेडी फॉर इट, एंड बाई रेडी आई मीन ये नहीं हाँ कर लेंगे देख लेंगे, मैं एक्चुअली रेडी की बात कर रही हूँ, तो ही इस करियर में आई है. बिकॉज अदरवाइज यू वॉन्ट रिग्रेट इट बिग टाइम, एंड देन यू विल ऑल्सो फील स्टक इन MBBS एंड पोस्ट MBBS, विच विल नॉट बी अ ग्रेट थिंग. I hope this video helped. This is a reality check. This is not a demotivation video. And most of the people will think this is demotivation. But this is not a demotivation. And even if one person feels this is reality, I think my job is done. I'm not here to impress anyone. But just to get my point through. I hope this video helped. Bye.